السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم حاضرین بزرگوں نوجوانوں معصوم بچوں اور قابل احترام پردہ نشین ماؤں بہنوں اور بیٹیوں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کے توفیق سے کتاب التوحید کا مبارک سلسلہ جاری ہے اور الحمدللہ ہم نے دو ہفتے پہلے جو چیپٹر باب درس شروع کیا ہے وہ ہے باب ما جاء فی الرقاء والتمائم۔ الحمدللہ کافی کچھ باتیں قرآن اور سنت کی روشنی میں رقاء، تمائم، تولہ ان سب سے متعلق ہمارے سامنے آ چکی ہیں اور امید ہے ان میں سے بہت سی باتیں ہماری سمجھ میں آ بھی گئی ہوں گی۔ اللہ نے توفیق دی تو آج انشاءاللہ ہم یہ باب مکمل کر لیں گے۔ آج انشاءاللہ ہمارے سامنے سب سے پہلے تو ایک حدیث ہے جسے امام احمد اور امام ابو داود نے روایت کیا ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ تابعین عظام کے دو آثار آپ کے سامنے رکھیں گے جو شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب التوحید میں اس باب کے تحت ذکر کیے ہیں۔ سب سے پہلے حدیث ہے جسے امام احمد نے اپنی کتاب المسند میں اور امام ابو داود نے اپنی کتاب السنن میں روایت کیا ہے جسے امام البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ اس حدیث کے راوی ہیں روئے فعل، روئے فعل رویفع بن ثابت بن سکن خزرجی انصاری رضی اللہ عنہ، رویفع بن ثابت بن سکن خزرجی، قبیلہ خزرج کے تھے، آپ جانتے ہیں انصار کے دو قبیلے تھے، قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج، تو یہ قبیلہ انصار کی شاخ خزرج سے تھے اور اگر مزید جاننا چاہیں تو قبیلہ بنو نجار سے تھے، قبیلہ بنو نجار سے تھے۔ رویفع بن ثابت بن سکن نجاری خزرجی انصاری رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے پہلے جس غزوے میں شریک ہوئے وہ غزوہ خیبر، عمر ان کی کم تھی اس لیے اس سے پہلے کی جنگوں میں یہ شریک نہیں ہو سکے۔ سب سے پہلے جس غزوے میں انہوں نے شرکت کی وہ غزوہ خیبر، جنگ خیبر ہے۔ خیبر ایک مشہور مقام ہے، مدینہ منورہ سے جب آپ شمال کے سمت میں چلے جائیں 175 پر تو خیبر ماشاءاللہ کافی سرسبز ہرا بھرا مقام ہے جہاں یہود نے پناہ لی تھی اور وہاں سے وہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے۔ تو سن 7 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر پر فوج کشی کی تھی۔ یہ سب سے پہلی جنگ ہے جس میں رویفع بن ثابت انصاری رضی اللہ عنہ شریک ہوئے۔ پھر اس کے بعد ماشاءاللہ تمام جنگوں میں یہ تمام خلفاء کے ساتھ شریک ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ شام، ملک شام ایک بڑا علاقہ ہے شام، جس میں فلسطین، سیریا، اردن، لیبیا، یہ چار بڑے ممالک آتے ہیں، یہ شام میں بس گئے تھے۔ معاویہ رضی اللہ عنہ نے ان کو لیبیا، جو ملک آپ جانتے ہیں لیبیا کے ایک حصے کا ذمہ دار بنایا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے افریقہ کی فتح میں ماشاءاللہ بہت اہم کردار ادا کیا اور وہاں قیروان ایک بڑا شہر ہے جسے افریقہ کا دروازہ بھی کہا جاتا تھا، وہاں ایک بڑی مسجد انہوں نے بنائی تھی۔ اور پھر 56 ہجری میں لیبیا کے ایک شہر برقہ میں ان کی وفات ہوئی اور ان کی قبر وہی۔ لیبیا آپ جانتے ہوں گے، لیبیا ایک ملک ہے، لیبیا کے ایک شہر برقہ میں ان کی وفات 56 میں ہوئی اور ان کی قبر بھی وہیں پر ہے برقہ لیبیا میں، اور لیبیا یہ شام کا ایک علاقہ ہے، ایک حصہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے جو حدیث روایت کی ہے
ये हदीस खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मुखातब करके बयान फरमाई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मुखातब करके फरमाया था, या रुवैफे, لعل الحياة تطول بك لعل الحياة تطول بك, امید ہے کہ تمہیں لمبی عمر ملے گی, امید ہے کہ تمہیں لمبی عمر ملے گی۔ اور ایسا ہی ہوا, 56 ہجری میں ان کی وفات ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مزید کتنے سال, مزید 45-46 سال, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 11 ہجری کے شروع میں ہی ہو گئی تھی, محرم صفر ربیع الاول۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 11 ہجری کے بس شروع میں ہو گئی تھی, تیسرے ہی مہینے میں, اور ان کی وفات 56 ہجری میں ہوئی۔ تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کو 45-46 سال کی عمر ملی۔ اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ عمر واقعی لمبی ملی, ورنہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مخاطب کر کے فرمایا تھا, یا رویف لعل الحیاۃ تطول بکا۔ اور مسند احمد کی ایک روایت میں الفاظ ہیں, بعدی لعل الحیاۃ تطول بک بعدی, امید ہے کہ میرے بعد تمہیں لمبی زندگی ملے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ 45 سال حیات رہے, اور جیسے کہ میں نے بتایا شام کی فتوحات میں ماشاءاللہ انہوں نے کافی اہم کردار ادا کیا, معاویہ رضی اللہ عنہ کی سرپرستی میں۔ سپہ سالار جب معاویہ رضی اللہ عنہ تھے, اس کے بعد پھر معاویہ رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے تو انہوں معاویہ نے ان کو لیبیا کے ایک علاقے کا گورنر بنایا, پھر وہاں سے انہوں نے ماشاءاللہ افریقہ کی فتح میں بہت ہی زیادہ اہم کردار ادا کیا۔ لیبیا کے ایک شہر برقہ میں یہ بس گئے تھے, اور پھر وہیں پر ان کی وفات 56 ہجری میں ہوئی۔ تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ایک علامت بھی ہے کہ جیسا آپ نے فرمایا تھا ویسا ہی ہوا, اور کسی آدمی کو 45 سال جوانی کی عمر کے بعد 45 سال ملنا یہ بڑی عمر مانا جاتا ہے۔ تو اے رویف, امید ہے کہ میرے بعد تم کو ایک لمبی عمر ملے گی۔ فاخبر الناس, لوگوں کو بتانا, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کسی کو کچھ سکھائیں تو اس سے یہ کہیں کہ دیکھیے اس علم کو اپنے تک مت رکھیے, آپ اس علم کو جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے آپ یہ علم دوسروں تک پہنچائیے۔ کیا فرمایا, امید ہے کہ تمہیں میرے بعد لمبی عمر ملے, تم لوگوں کو بتانا۔ کیا بتانا, جو آج کا ہمارا درس ہے وہ یہاں سے شروع ہوتا ہے, فاخبر الناس, تو لوگوں کو بتانا۔ کیا بتانا, چار باتیں ہمارے سامنے انشاءاللہ آنے والی ہیں۔ سب سے پہلی بات ہے, ان من عقد لحیته, یہ سب سے پہلی بات ہے لوگوں کو بتانا کہ من عقد لحیته, جس نے اپنی داڑھی کو گرہ لگائی باندھا۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ ہم میں سے تو کوئی داڑھی نہیں باندھتا, الحمدللہ اچھی بات ہے, لیکن آپ نے ہمارے ملک میں رہنے والی ایک قوم کو دیکھا ہوگا کہ کس طرح سے وہ داڑھی پیک کر لیتے ہیں اپنی, دیکھا ہے نا؟ جی ہاں, وہ باندھنے کی ایک شکل ہے۔ عربوں میں یہ کام دو طرح کے لوگ کرتے تھے, داڑھی باندھنے والا کام دو طرح کے لوگ کرتے تھے۔ ایک تو جو عام برائی تھی وہ گھمنڈ تھا, جیسے ہمارے ہندوستان میں آپ نے دیکھا ہوگا لوگ مونچھوں پر تاؤ دیتے ہیں نا, مونچھوں پر تاؤ دینا یہ گھمنڈ اور فخر کی نشانی ہے۔ تو ان کے یہاں پر بڑی داڑھی کو مضبوطی کے ساتھ باندھنا یہ اس بات کی علامت تھی کہ آدمی اپنے آپ کو لوگوں میں بڑا سمجھتا ہے, اور دوسرا یہ کچھ لوگوں میں یہ برائی پائی جاتی تھی, اور وہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ آج ہمارے زمانے میں بھی کچھ مرد ایسے ہیں جن میں تھوڑی سی نسوانیت پائی جاتی ہے۔ آپ نے اکبر الہ آبادی کا ایک شعر سنا ہوگا, بے پردہ نظر آئی جو کل چند بیویاں, اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا۔ بے پردہ نظر آئیں جو کل چند بیویاں, بیویاں یعنی خواتین, بی بی یعنی خواتون, لیڈی۔ بے پردہ نظر آئیں جو کل چند بیویاں, کچھ عورتیں ہم نے کل بے پردہ بازار میں دیکھی,
तो अकबर यानी वो अपना नाम लेकर कह रहे हैं जमीन में गैरत कौमी से गड़ गया, यानी कि मैं गैरत से मारे शर्म के जमीन में गड़ गया कि मेरी कौम की ये बेटियां मेरी कौम की औरतें बेपर्दा घूम रही है। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने क्या पूछा उनसे, मैंने उनसे पूछा कि पर्दा वो आपका क्या हुआ। कहने लगी कि अक्ल पे मर्दों की पड़ गया, कहने लगी कि अक्ल पे मर्दों की पड़ गया। जब पर्दा मर्द की अक्ल पे पड़ता है तभी तो सारी बुराइयां शुरू हो जाती हैं। और इसी तरह से एक और शेर है, पर्दा आखिर किस से हो जब मर्द ही जन हो गए, यह भी उनका शेर है। उसका यह है कि शेख साहब भी तो पर्दे के कुछ हामी नहीं, शेख साहब भी एक आलिम, शेख साहब भी तो पर्दे के कुछ हामी नहीं, शेख साहब भी पर्दा करो नहीं बोलते हैं। ये तंज है दरअसल कि शेख बोलते हैं, सुनिए, शेख साहब भी तो पर्दे के कुछ हामी नहीं, मुफ्त में कॉलेज के लड़के उनसे बदजन हो गए। कॉलेज में शेख साहब गए, एक दर्स दिया, एक लेक्चर दिया, तो उसमें उन्होंने ये नहीं कहा पर्दा करो। जब उन्होंने कहा ही नहीं पर्दा करो तो कॉलेज के लड़के बदजन क्यों हुए उनसे, क्यों कॉलेज के लड़के लड़कों ने उनका बुरा मान लिया। भाई वाज में फरमा दिया कल आपने ये साफ साफ, पर्दा आखिर किससे हो जब मर्द ही जन हो गए। समझ में आया शेर, हमारे वाइस साहब ने ये नहीं कहा पर्दा करो बल्कि कहा जब सारे मर्द ही औरतें बन गई हैं तो फिर ये औरतें जो ऑलरेडी औरतें वो पर्दा किससे करेंगी। अब चूंकि मौलवी साहब ने तंज किया लोगों पर तो लोग उनसे नाराज हो गए। तो ऐसा ही होता है। अब कुछ लोगों में इंसानियत होती है, उससे हमको पनाह मांगना चाहिए। अल्लाह ने मर्द बनाया मर्दों की तरह रहो, औरत बनाया औरत की तरह रहो। अल्लाह ने आपको जो मुनासिब समझा वो बनाए, अल्लाह ने मुझको आपको मर्द मुनासिब समझा तो इसका मतलब ये कि हम मर्दाना शक्ल चुप और जो कुछ है वही हमारे लिए खैर है, तो हम मर्दों की तरह रहें। अल्लाह ने हमारी माओ बहनों बेटियों को औरत बनाया, वही उनके लिए ज़्यादा बेहतर था, तो औरतों की तरह रहें। अब इसमें अरबों में ज़माना जाहिलियत में दाढ़ियाँ बांधना ये दो तरह के लोगों में था। उमूमन आम तौर पर जो अपने आप को बड़ा समझते थे, घमंड फख्र तकब्बुर की निशानी थी, तो अपनी दाढ़ियाँ जैसे मूंछ पर ताव देते हैं ना, उस तरह से अपनी दाढ़ियाँ। आपने देखा होगा कि अफ्रीका के कुछ लोग अपने बाल छोटे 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 छोटी चोटियों की शक्ल में बांधते, देखा छोटी छोटी चोटियाँ डालते हैं तो उस तरह से छोटी छोटी ऐसी दाढ़ियों में वो रिबन डालकर उनको ऐसी चोटियों की तरह बना लेते थे। शायद आपने कोई तस्वीर वगैरह देखी होगी किसी यूनानी मुजस्मे की, कि बड़ी सी दाढ़ी है उसकी, इधर एक चोटी है, इधर एक चोटी, इधर एक चोटी, ऐसे तीन चार चोटियां दाढ़ी में। जी हाँ, तो अरबों में ये था, वो इस बात की अलामत थी कि मैं बड़ा हूँ, मैं अपनी कौम का सरदार हूँ, लोग मुझसे रुजू करें। और दूसरा, जैसे कि मैंने बताया, बाज़ लोगों में ये चीज़ निस्वानियत जो होती है उसकी वजह से भी थी। तो अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको इससे मना कर दिया कि कुछ भी हो, अल्लाह ने आपको मर्द बनाया, अल्लाह ने आपको दाढ़ी दी, आप अब उस दाढ़ी को छोड़ दीजिए। उस दाढ़ी को काटना भी नहीं है, साफ भी नहीं करना है और बांधना भी नहीं है, जैसे कि ज़माना जाहिलियत में लोग चोटियों की शक्ल में अपनी बड़ी दाढ़ी, बड़ी घनी जो दाढ़ी होती है तो चोटियों की शक्ल में उसको बांध लिया करते थे। अन्नमन अक़द लिहयत हो, ये हो गई पहली बात। दूसरी बात थी औ तकल्लद व तरन, जो हमारे इस टॉपिक का हिस्सा है। वतर तो आप उम्मीद है अच्छी तरह जहन में होगा, वतर का लफ्ज हमने बताया था जानवरों की आंतों से, जानवरों की आंतों में लचीलापन जो होता है तो उससे कमान, कमान का धागा बनाते थे और उसी से फिर वो जानवरों को नजर ना लगे इसलिए जानवरों के गले में इसी का पट्टा डाल देते थे। दूसरी बात है औ तकल्लद व तरन, या जिसने भी तांत लटकाया पहना या जानवर के इंसान के गले में डाला। देखिए इसमें किसी जानवर का तस्करा नहीं है, पहले हदीस में पढ़ा था ना किसी ऊंट की गर्दन में रहने दिया जाए, तो अगर कोई आदमी कहे लकीर का फकीर ये तो सिर्फ ऊंट के लिए है तो आप उसके सामने ये हदीस रखिए, इसमें कहाँ ऊंट है, इसमें ऊंट है क्या? जी नहीं है, इसमें आम है। तो इस हदीस पर या इस टुकड़े पर आप दो तरह ध्यान दीजिए, एक तो इसमें ऊंट जानवर गधा घोड़ा इंसान कुछ नहीं है, मतलब ये आम, यह हुक्म कैसा है, आम है। दूसरी बात पर ध्यान ये दीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वतर, यानी वो चीज जिसे तुम किसी अकीदे के साथ पहनते हो, वो चीज जिसे किसी अकीदे के साथ पहनते या पहनाते हो लटकाते हो। अगर वैसा कोई अकीदा नहीं है, ऐसा कोई अकीदा नहीं है तो फिर क्या लटका सकते हैं, पहन सकते हैं?
जी नहीं, मर्दों के लिए नहीं है। गले में कोई चीज पहनना, डालना, लटकाना ये मर्दों के लिए नहीं है। लेकिन क्या खातीन अपने गले में कुछ पहन सकती हैं? जी हाँ। अगर कोई बंदा ये कहे कि ठीक है मैं तांत, जो तांत है जो हमने बताया, वो नहीं लटकाऊंगा, वो नहीं पहनूंगा, तो क्या कोई दूसरी चीज मैं अपने गले में डाल सकता हूँ? तो आप कहेंगे देखिए आप नहीं डाल सकते। क्यों नहीं डाल सकते? इसलिए कि अव्वलन ये गैरों की मुशाबहत है, पहली बात तो ये कि ये गैरों की मुशाबहत है, और दूसरी बात ये है कि औरतों की मुशाबहत है। जेवरात किसके लिए? मर्दों के लिए। मर्दों के लिए कोई जेवर नहीं है, मर्द मर्द है भाई, मर्द की तरह रहो, कोई जेवर वेवर नहीं तुम्हारे लिए। ज्यादा में ज्यादा आप अंगूठी पहन सकते हैं, ज्यादा में ज्यादा आप अंगूठी पहन सकते हैं। इससे ज्यादा आप कहें कि नहीं मुझे भी कानों में बालियां चाहिए, मुझे भी नाक में नथ चाहिए, तो ये सारी बातें मर्दों के लिए नहीं है ना जी, ये औरतों के लिए है। तो अब इस पर आप ध्यान दीजिए। पहली बात तो ये है कि हमारी ख्वातीन, हम अपनी बच्चियों को, बेटियों को, जो भी हम पहनाते हैं या वो पहनती हैं, तो कोई भी चीज हराम नहीं होगी। हराम वही चीज होगी जिसके साथ अकीदा जुड़ा। हराम कौन सी चीज होगी? जिसके साथ अकीदा जुड़ा। लेकिन अगर जैसे कि हमने आपको पिछले दर्स में बताया था मंगलसूत्र के बारे में, तो कहा था वो बिल्कुल जायज नहीं है, उसके साथ अकीदा जुड़ा है, उसके साथ आस्था जुड़ी है, उसके साथ गैरों की मुशाबहत काफी चीजें जुड़ी हैं। लेकिन अगर ऐसी कोई बात नहीं है, अगर कोई मर्द कहे मैं पहनूंगा, तो आप कहेंगे आप नहीं पहन सकते भाई, आप मर्द हैं, मर्दों की तरह रहो, वो औरतों के लिए है। और रहा मसला औरतों का, तो औरतें भी अगर कोई अकीदा, ऐसी कोई चीज नहीं है जिससे अकीदा जुड़ा हो, तो फिर उनके वो अपने गले में जो चाहे, नेकलेस कह लीजिए आप, हार कह लीजिए आप, उसमें कोई हरज की बात नहीं है, बल्कि वो तो आयन औरतों के लिए जीनत की बात है। गले में हार डालना, नेकलेस डालना, या हाथों में जो भी ब्रेसलेट, चूड़ियां, कंगन होते हैं, या कान वगैरह, जो कुछ सजना संवरना है, ये औरतों के लिए, मर्दों के लिए नहीं है। तो हम अपनी ख्वातीन को उनके गले में डालने वाले जेवर बिल्कुल खरीद कर दे सकते हैं, वो पहन सकती हैं, कोई हरज की बात नहीं। हरज कहाँ से शुरू हो जाएगा? जहाँ बदअकीदगी शुरू होगी। हरज कहाँ से शुरू होगा? जहाँ बदअकीदगी की बात आएगी। लेकिन अगर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिससे अकीदा जुड़ा हुआ है, तो फिर उसमें कोई हरज की बात नहीं है। तो तकल्लद व तरन पर ध्यान दीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी चीज़ के पहनने से मना नहीं किया, बल्कि मना उस चीज़ के पहनने से किया जिसको लेकर लोगों में बदअकीदगी पाई जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी चीज़ के पहनने, औरतों की बात करी, मर्द तो ऐसे भी नहीं पहनता, औरतों को किसी भी चीज़ के पहनने से मना नहीं किया। मना सिर्फ उस चीज़ के पहनने से किया जिसमें क्या पाया जाता है? बदअकीदगी पाई जाती है। तो चूंकि वतर का ताल्लुक बदअकीदगी से था ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान मुबारक था, अल्ला युबकयन्ना फी रकबति बगीरिन क़िलादतु मिन वतरिन इल्ला कुत्अत, किसी भी ऊंट की गर्दन में तांत का कोई धागा पट्टा न रहने दिया जाए, बल्कि उसे काट दिया जाए। वहां हमने आपको बताया था ना कि क्यों डालते थे, वो नजर बद ना हो, कोई बुरा असर ना हो, जानवर बीमार ना पड़े, इन सारी बातों की, खुराफात की वजह से वो डालते थे। तो अगर ऐसा कुछ है तो बेशक हराम है, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, जीनत के लिए है, तो जायज़ है कि नहीं है? तो बेशक जायज़ है, मगर औरतों के लिए, मर्दों के लिए नहीं है। मर्दों के लिए एक जेवर है, और वो क्या है? बस अंगूठी, चांदी की अंगूठी। आप, अल्लाह ने हमको, आपको मर्द बनाया, चांदी की अंगूठी पहनना चाहे पहन सकते हैं, और अगर नहीं तो कोई मसला नहीं है। और रहा तुम, रहा मसला ये औरतों के साथ खास है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उनको ऐसा जिस्म दिया कि उसके साथ वो जीनत सजती है। अब दूसरी बात ये हो गई जो हमारा असल टॉपिक है, औ तकल्लद वतरन, या जो भी वतर तांत यानी बदअकीदगी के साथ, कि नजर बद ना लगे, जादू ना हो, जिन ना हो, बीमारी ना हो, ये सारी इस तरह की कोई अकीदे वाली बात हो, तो फिर अगर किसी ने ऐसा कुछ भी लटकाया, कुछ भी पहना। और तीसरी बात है अविस्तंजा बिरजीई दाबतिन औ अज़्म, अविस्तंजा बिरजीई दाबतिन, रजी लीद जानवर का गोबर, लीद बकरी की लीद हो, गाय का गोबर हो, तो जानवरों की जो लीद होती है उसको रजी कहते हैं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए मना फरमा दिया, क्या कि आप किसी भी जानवर की लीद से इस्तिंजा नहीं कर सकते। इस्तिंजा करना, करने का मतलब यह है कि पेशाब पखाना करने के बाद उन शर्मगाह को धोना, साफ करना,
अगर पानी है तो अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे अच्छी बात तो पानी है, पानी के जरिए ऐसी सफाई होती है, किसी और चीज़ के जरिए नहीं होती। लेकिन अगर पानी नहीं है तो फिर पत्थर है, मिट्टी है। अब बाज़ लोग ऐसा समझ सकते थे कि अगर हमें पत्थर भी ना मिले, मिट्टी भी ना मिले, तो जानवर का सूखा हुआ गोबर, जानवर की सूखी हुई लीद। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिंजा के लिए जाने लगे तो मुझसे कहा कि मेरे लिए ढेले ला दो मिट्टी के। तो मुझे दो ढेले मिले, लेकिन फिर एक तीसरा ढेला मुझे नज़दीक नज़र नहीं आया तो जानवर की लीद मिल गई, मैंने वही उठा ली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ढेले लिए और वो लीद फेंक दी और कहा इन्नहु रिज्स, कि ये गंदा है, नजिस है। ये खुद जब गंदा है, नजिस है, तो ये किसी और को पाक नहीं कर सकता। तो अब तीसरी बात यही है कि किसी भी जानवर की लीद, चूँकि वो खुद गंदी है, उसके अंदर पाकी नहीं है, पाकिजगी नहीं है, तो वो दूसरे की भी किसी को पाक साफ नहीं कर सकती। और चौथी चीज है अवअज़्म, या हड्डी। हड्डी, इंसान की हड्डी, जानवर की हड्डी, ऊंट की हड्डी, गधे की हड्डी, शेर की हड्डी, हाथी की हड्डी, हाथी दांत वो भी हड्डी है। तो आप हड्डी से इस्तिंजा नहीं कर सकते, हड्डी से भी पेशाब पाखाने की जगह को आप साफ नहीं कर सकते। इसके हड्डी के हराम यानी इस्तिंजा के लिए हड्डी का इस्तेमाल हराम होने की वजह क्या है? एक तो जिन्नात की गिज़ा है, और दूसरी वजह क्या है? और दूसरी वजह हड्डी, वो तो जिन्नों की खुराक है। और दूसरा हड्डी ये किसी चीज को पाक करने की या किसी चीज को सोखने की, अपने अंदर जज्ब करने की सलाहियत नहीं रखती। हड्डी के अंदर किसी चीज को जज्ब करने की सलाहियत नहीं है, तो जाहिर है उससे जज्ब तो होगा नहीं, गंदगी साफ नहीं होगी। और तीसरी बात यह है कि हड्डी, हड्डी में कोई नोक हो, किरची हो, इंसान को नुकसान पहुंच जाए, नाजुक आज़ा होते हैं, हड्डी में किरचियाँ होती हैं छोटी छोटी, कोई नोक हो उसकी निकली हुई, कोई किरची हो, आपके नाजुक आज़ा को तकलीफ पहुंच जाए, इसलिए भी नहीं कर सकते। और चौथी बात यह है कि हमारा जो जिस्म है ये काबिल एहतराम, जिस्म जो अल्लाह ने हमको दिया ये कैसा जिस्म है? काबिल एहतराम है। हम अपने जिस्म को नुकसान पहुँचा सकते हैं क्या? नहीं पहुंचा सकते। किसी भी इंसान को नुकसान पहुंचा सकते हैं? जी नहीं। किसी मुर्दा की हड्डियां तोड़ सकते हैं क्या? जी नहीं। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने किसी भी इंसान को जो जिस्म दिया है, जानवर को जो जिस्म दिया है, वो जिस्म कैसा दिया है? काबिले एहतराम, हुरमत वाला। तो ये चार बुराइयां पाई जाती हैं जिनकी वजह से हड्डी से इस्तिंजा करना जायज नहीं है। और रहा मसला रजी यानी लीद का, तो हमने बताया कि वो खुद गंदगी है, उसके अंदर किसी और को पाक करने की सलाहियत नहीं है। और दूसरी बात क्या है इसमें? जिन्नों के जानवरों का खाना है, जिन्नों के जानवरों का खाना है। तो अब ये चार चीज़ें इस हदीस में है। सबसे पहली बात कि दाढ़ी को गिरह लगाना, बांधना, दूसरा बदअकीदगी के साथ किसी भी चीज़ को पहनना, पहनाना, लटकाना, तीसरी बात जानवर की लीद से पेशाब पाखाना साफ करना, और चौथी बात हड्डियों से। अब किसी की भी हड्डी यहाँ पर आज़्म है, जानवर की भी हो सकती है, इंसान की भी, तो किसी की भी हड्डी से, किसी भी हड्डी से पेशाब पाखाने की जगह को साफ करना, ये चारों काम जायज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या रुवैफ़ लअल्ल अलहयात ततूलु बिका बअदी फअखबिरिन्नास अन्न मन अक़दा लिहयतहु औ तक़ल्लद वतरन औ इस्तंजा बिरजी दाब्बतिन औ अज़्मिन फइन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरीउ मिन्हु। देखिए गुनाह कितना ज़्यादा बड़ा है। फ़इन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरीउ मिन्हु, तो जिसने भी ये चार, ये चारों में से कोई गुनाह किया तो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी हैं। और बरी का तर्जुमा हमने आपको बताया था, ला ताल्लुक होना, बेजार हो जाना, दूर हट जाना, जुदा हो जाना। अल्लाह फरमाता है बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, जिन मुश्रिकों से तुम्हारा मुआहदा था वो ख़त्म हुआ, अब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्रिकों से बरी हैं। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाता है फ़इन्नल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीना
وَرَسُولُهُ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشرکوں سے دو قرآن کریم کی دو آیتیں سنی نا آپ نے, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشرکوں سے بری ہیں. یہاں پر کیا کہہ رہی حدیث, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے آدمی سے بری ہیں. بری کا مطلب کوئی تعلق ہمارا اور اس کا نہیں ہے, کوئی رہا تھا بھی ماضی میں رہا بھی ہوگا تو اب باقی نہیں رہا, اب تعلق ٹوٹ گیا, ہم اس سے دور وہ ہم سے دور, ہمارا اس سے کوئی رشتہ کوئی تعلق نہیں ہے, ہم اس سے بیزار ہیں. اب اس میں سے جو وتر والی بات ہے اس کا تعلق تو عقیدے سے ہے, اس کا تعلق عقیدے سے, اور یہ تو شرک ہے, اس کا تعلق عقیدے سے ہے. اور کیا ہے یہ برائی, یہ شرک ہے. اس کا تعلق گھمنڈ سے ہے, اس کا تعلق کس سے ہے, گھمنڈ سے ہے. اور اللہ عز و جل فرماتا ہے الکبریاء ردائی, تکبر کسی انسان کے لیے جائز نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ ہی کے لیے زیبا ہے, اللہ کے علاوہ کسی کے لیے بھی ممکن نہیں. انسان کتنا بھی بڑا انسان بن جائے, آخر کو حقیر پانی سے ہی پیدا ہوا نا, آخر کو اپنے پیٹ میں گندگی لے کر پھرتا ہے کہ نہیں پھرتا, پیٹ میں ہم سب گندگی لے کے پھرتے نا. جی ہاں, تو کسی بھی انسان کے لیے تکبر جائز نہیں ہے, شرعاً بھی نہیں, اور آپ کو فطرت کے اعتبار سے بھی نہیں. اس کا تعلق گھمنڈ تکبر سے ہے, یا پھر نسوانیت مشابہت سے, اس کا تعلق شرک عقیدے کی خرابی سے ہے, اور ان دونوں کا تعلق ایسی چیز اپنے لیے جائز کر لینا جس کو شریعت نے ہمارے لیے جائز نہیں کیا. یہ آپ استنجا کیوں کرتے ہیں بتائیے, پاکی کے لیے نا. تو یہ دونوں چیزیں آپ کو پاک کر سکتی ہیں کیا؟ نہیں کر سکتی. اب آپ نے کیا کیا, جب آپ کو پتا ہے کہ یہ چیز آپ کو پاک نہیں کر سکتی, اس کے باوجود آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں, تو گویا شریعت کی مخالفت کی نا آپ نے. جی ہاں, تو اور ہمارا جو پورا دین ہے یہ ڈیپینڈ ہی پاکیزگی پر ہے. ہمارا پورا دین کس پر ڈیپینڈ ہے؟ عقیدے کی پاکیزگی, اعمال کی پاکیزگی, نیت کی پاکیزگی, جسم اور کپڑوں کی پاکیزگی. ہمارا پورا دین اس پر ڈیپینڈ ہے کہ نہیں ہے؟ اگر انسان کے جسم یا کپڑوں پر اللہ نہ کرے پیشاب لگاؤ تو نماز ہو جائے گی اس کی؟ نہیں ہوگی نا. اسی طرح سے سود, انسان سود کھاتا ہے تو کیا اس کی زکات ہو جائے گی؟ کیوں پاک نہیں؟ وجہ یہی ہے نا کہ آپ کا جسم, آپ کے کپڑے, آپ کا مال پاک نہیں تھا. تو اس کا تعلق ہماری شریعت کے اہم ترین اصول سے ہے, اور وہ یہ کہ ہماری شریعت آپ کو پاک دیکھنا چاہتی ہے. تو اس آدمی نے کیا, پاکی کے معاملے میں شریعت کی مخالفت کی. تو یہ چار باتیں اس حدیث میں بیان کی گئی ہیں, اور یہاں جو ہمارا اصل ٹاپک ہے وہ اس سے ریلیٹیڈ ہے. او تقلد وترن, کہ جو بھی تانت یا کوئی بھی ایسی چیز لٹکائے, خود پہنے, پہنائے, لٹکائے, کہ لوگ جس کے ذریعے بدعقیدگی کا شکار ہوتے ہیں, اور یہ ان کا عقیدہ ہوتا ہے, یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ مجھ کو نفع دینے والی چیز ہے یا مجھ کو نقصان سے بچانے والی چیز ہے. یہ ہماری پہلی حدیث آج کی ہو گئی. اس کے بعد ہم نے جیسے کہ بتایا تھا دو آثار ہیں, اور آثار کا مطلب صحابہ اور تابعین, صحابہ اور تابعین رضی اللہ عنہ مجمعین کے جو فتوے ہیں, ان کے جو اقوال ہیں, انہوں نے جو امت کے سامنے جو نمونہ پیش کیا اس کو کیا کہتے ہیں؟ آثار. آثار امام شافعی کے استاد وکیع بن جراح, پہلا اثر جو ہے وہ امام شافعی کے استاد وکیع بن جراح رحمہ اللہ نے اپنی کتاب السنہ میں نقل کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ سعید بن جبیر رحمہ اللہ, سعید بن جبیر کا آپ نے نام سنا ہے, بڑے مفسرین میں سے ہیں, فقہا صحابہ میں سے ہیں, عبداللہ بن مسعود کے بھی شاگردوں میں سے ہیں, اور عبداللہ بن عباس کے بھی شاگردوں میں سے ہیں. عبداللہ بن عباس کے شاگردوں میں سے ہیں یعنی یقینی طور پر مفسرین میں سے ہیں, اور عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں میں سے ہیں یعنی یقینی طور پر فقہا میں سے ہیں. عبداللہ بن عباس کا جو اصل میدان ہے وہ تفسیر ہے, تو ان کے شاگرد تفسیر میں آگے بڑھیں, اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا جو میدان ہے وہ فقہ ہے, تو ان کے شاگرد فقہ میں آگے بڑھیں, اور یہ دونوں کے شاگرد ہیں, اور سعید بن جبیر ان دونوں کے بڑے شاگردوں میں سے. اسی طرح عبداللہ بن عمر, اور عبداللہ بن عمر کا میدان حدیث کا میدان, تو یہ عبداللہ بن عمر کے بھی شاگردوں میں سے ہیں. تو ماشاء اللہ, اللہ نے ان کو بہت نوازا تھا, حجاج نے ان کو قتل کیا. سعید بن جبیر الکوفی, کوفہ کے تھے, کوفہ کے رہنے والے تھے. کس نے شہید کیا ان کو؟ حجاج بن یوسف, جانتے ہوں گے آپ. انہوں نے سعید بن جبیر رحمہ اللہ کو کتنے سن 95 ہجری میں
हज्जाज बिन यूसुफ ने इनको कत्ल किया तो शहीद हुए। सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह कहते हैं, मन कता तमीमत इंसान काना कअदल रकबा, मन कता तमीमत इंसान काना कअदल रकबा, ये असर सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह का है। और हमने इनके बारे में काफी कुछ बताया भी आपको। वो कहते हैं, मन कता तमीमत इंसान, जो भी किसी इंसान यानी इंसान की गर्दन में से, हाथ में से, पैर में से, जो भी किसी इंसान का तमीमा गंडा, काला धागा, पीला धागा, हरा धागा, नीला धागा, जो कुछ ताबीज के नाम पर लोग पहनते बांधते हैं, तो जो भी किसी इंसान का तमीमा काट दे, तोड़ दे, जाये कर दे, उसको कान का अदल रकबा, तो उसका जो काम हुआ वो कितना बड़ा काम हुआ, गर्दन आजाद करने, किसी इंसान को, किसी गुलाम को आजाद करने के जितना बड़ा काम उसने किया। ठीक है, किस एतबार से बताइए, इतना बड़ा काम जो उसने किया, काम क्या किया उसने, भाई मेरे हाथ में धागा था उसने तोड़ दिया, कहा जायज नहीं है, मेरे गले में धागा था उसने काट दिया, कहा जायज नहीं है, यही काम किया ना, काम इतना किया, लेकिन क्या कहा उसने, इतना बड़ा काम किया, गोया कि उसने एक गुलाम आजाद कर दिया या एक इंसान को आजाद कर दिया, तो इतना बड़ा काम क्यों हुआ, शिर्क, उसने उस बंदे को जहन्नम से बचा लिया ना, उसने उस बंदे को शिर्क से बचाया, तो शिर्क से बचाने का नतीजा क्या हुआ, जहन्नम से बचाया ना उसको, तो इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि कोई भी वो काम लोग जिसकी वजह से शिर्क में मुब्तला है वो छोटा नहीं होता, कोई भी ऐसी चीज जिसकी वजह से लोग शिर्क में मुब्तला है वो चीज छोटी नहीं होती, यानी ऐसे नहीं होती कि नजरअंदाज करके आगे बढ़ जाए, ऐसी नहीं होती कि आप नजरअंदाज करके उसको आगे बढ़ जाए, क्यों ऐसी नहीं होती बताइए, क्योंकि अगर वो शिर्क है और शिर्क पर मरेगा तो कहां जाएगा, और हमने आपको बताया कि शिर्क शिर्क वो हम बाद में कहते हैं ये अकबर है असगर, वो बाद की चीज, लेकिन शिर्क तो शिर्क है कि नहीं, और तमीमा शिर्क अकबर और असगर दोनों हो सकता है कि नहीं, अगर मैं तमीमा ये सोचकर पहनूं कि इसी से मुझे शिफा होगी और जितने भी लोग पहनते ना वैसे ही है, तो ये शिर्क कौन सा है, ये तो अकबर है, लेकिन अगर कोई पहनता है या पहनाता है कि नहीं, नहीं ये एक जरिया है शिफा देने वाला अल्लाह, तो भी ये शिर्क है, और कौन सा है, तो बहरहाल शिर्क है कि नहीं है, लिहाजा आपने अगर किसी इंसान को तमीमे तावीज गंडे से बचा लिया, तोड़कर फेंका, काट कर फेंका, जो भी, तो गोया आपने उसको आजाद कर दिया, कहां से आजाद कर दिया आपने उसको, जहन्नम से, आपने उसको जहन्नम से बचा लिया। अब इस पर ध्यान देने की बात यह है कि आप और हम हर आदमी का तावीज काट और तोड़ नहीं सकते, उतनी हमको कुव्वत नहीं है, ना उतनी इल्म की कुव्वत है कि हम पूरा पढ़े उनको, उनके पास इल्म के नाम पर जहालत है, और जो जाहिल हो आप उससे नहीं लड़ सकते, जो आलिम है आप उसको समझा सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन अगर कोई जाहिल है तो आप उससे लड़ सकते हैं क्या, जी नहीं। इसमें यह नहीं है कि जहां देखो काटो, जहां देखो तोड़ो, ऐसा नहीं है, मतलब ये कि आप समझाइए उसको, मतलब क्या है, आप उसको समझाइए, लेकिन बहस मत कीजिए, उसका कोई फायदा नहीं है, आप उससे कहें कि भाई ये जो आपने गले में डाल रखा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम ने इस तरह से गले में नहीं डाला था, और इन चीज़ों में अल्लाह ने शिफा भी नहीं रखी, लिहाजा आप अपने हाथ में, गले में, कमर में ये चीज़ें ना पहने, ना पहना है, बस आपने बता दिया, बात खत्म हुई, लेकिन बहस किसी से मत कीजिए, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। और ये याद रखिए कि अगर एक बंदा भी लअन यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुल लका मिन हुम्रिन नाम, एक आदमी भी अगर आपके जरिए हिदायत पर आ जाता है तो वो आपकी गोया दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है। तो ये है कि अगर आप एक इंसान को भी शिर्क, वो असगर हो या अकबर, आप एक इंसान को भी अगर शिर्क से बचा लेते हैं तो गोया आपने उसको जहन्नम से आजाद कर दिया। ये सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह का असर है। और इस बाब के आखिर में बिल्कुल इब्राहिम बिन यजीद नखई रहमहुल्लाह का असर जिक्र किया है, जिसे
इमाम अबू बकर बिन अबू शैबा ने अपनी किताब अल मुसन्नफ में जिक्र किया है, इमाम अबू बकर बिन अबू शैबा ने अपनी किताब अल मुसन्नफ में जिक्र किया है, वो कहते हैं कि इमाम इब्राहिम बिन यजीद अन्नखई कूफा के रहने वाले थे, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु के शागिर्दों में से थे और 86 हिजरी में इनकी वफात हुई। किबार ताबईन में से, यानी उन ताबईन में से जिनकी वफात बाद सहाबा की जिंदगी ही में हो गई। 86 हिजरी में जब इनकी वफात हुई तब अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु थे ना हयात, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु की वफात 93 हिजरी में हुई, और इनकी कब हुई 86 में, तो अनस रजी अल्लाह अन्हु से 7-8 साल पहले हो गई। सबसे आखिरी सहाबी की वफात कब हुई 110, यानी इनकी वफात के भी 16 और 10 26 सालों के बाद। तो ये किबार ताबईन में से हैं कि जिस वक्त इनकी वफात हुई उस वक्त कई सहाबा किराम हयात थे। ये किबार ताबईन में से हैं इब्राहिम बिन यजीद अन नखई रहिमहुल्लाह। वो कहते हैं कहते इब्राहिम बिन यजीद अन्नखई रहिमहुल्लाह कानू यकरहून तमाइम कुल्लहा मिनल कुरान वगैर कुरान। वह लोग कौन लोग, अभी इंशाल्लाह हम समझेंगे। वह लोग हर तरह के तमीमे ताबीज गंडे, वो लोग हर तरह के तमीमे करीह यकरहू का मतलब होता है नापसंद करना, लेकिन जब बात आती है हदीस और असर में तो इसका मतलब होता है हराम। इसका मतलब क्या होता है हराम, यानी अगर कहें करीहू अल इमाम अब्दुल्लाह इब्न अब्बास मसलन, करीहू अब्दुल्लाह इब्न मसूद मसलन, तो इसका मतलब ही नहीं होगा सिर्फ नापसंद किया बल्कि उन्होंने उसकी हुरमत का फतवा दिया। जैसे जक़ात को बहुत सी दफ़ा क्या कहते हैं सदका, अल्लाह ने भी उसको सदका कहा इन्नमस सदकातु लिलफुकरा, तो वहाँ सदकात से मुराद क्या है जक़ात। इसी तरह बहुत सी दफ़ा हमारे सहाबा हमारे ताबीन रहिमहुमुल्लाह कराहत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसका माना कराहत नहीं होता, उसका माना क्या होता है डायरेक्ट हराम होता है। तो कहते हैं कानू यकरहून तमाइम कुल्लहा, वो लोग हर तरह के तावीज़ गंडे हराम समझते थे, मिनल कुरान, चाहे वो आपका तावीज़ गंडा कुरान से हो या वह गैर कुरान या कुरान के अलावा से हो। वो अब ये लोग कौन हैं, जब भी ताबई कहें, ये उसूल याद रखिए, जब भी ताबई कहें कानू या फालूना कजा, वो ऐसा करते थे, तो इससे मुराद कौन होता है सहाबे किराम। जब भी वो कहते ना कि ये लोग कौन, उससे कौन मुराद होंगे सहाबे किराम, के सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हु मजमईन, ये लोग हर तरह के तावीज गंडे को हराम समझते थे, चाहे आपका वो तावीज काहे से हो कुरान से हो या गैर कुरान। कहने वाला कौन है मालूम आपको, इब्राहिम बिन यजीद अन्नखई। हनफियों के यहाँ पर इनका बहुत बड़ा एतबार है ना, इब्राहिम नखई इब्राहिम नखई, तो आप उनके सामने कोई भी होगा आप उससे कहें कि ये किसका कहना है, इब्राहिम नखई रहिमहुल्लाह का, कूफा के रहने वाले थे, 86 हिजरी में उनकी वफात हुई, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु के बड़े शागिर्दों में से हैं। अब इन्होंने तो क्लियर कर दिया, आपको मसला बाकी रहा। अगर कोई बंदा कहता है कि नहीं मैं कुरान का तावीज़ लटका सकता हूँ, तो आप क्या कहेंगे कि सहाबा किराम आपके हर तरह के तावीज़ को, चाहे वो किसका हो कुरान का हो या गैर हो, कोई मसला ही नहीं है, कुरान का है, आप कहते थे कुरान का लटकाएंगे तो भी उसको हराम कर दिया, और अगर कुरान के अलावा है वो तो आप खुद कहते हैं कि नहीं लटकाना चाहिए। तो सहाबा किराम हर तरह के तावीज़ गंडे को, चाहे फिर वो आप कुरान से लिखो या फिर कहीं और से लिख कर लाओ, कुछ भी हो, सहाबा किराम इसकी हुरमत का फतवा देते थे। और सहाबा किराम में से जिनके ये असल शागिर्द हैं वो कौन है, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु। तो गोया तमाम सहाबा किराम जिनसे इनकी मुलाकात हुई होगी, जिनसे भी हुई होगी, वो सब के सब तावीज़ की, यानी गंडा जो लटकाया जाता है गले में पैर में कमर में या घरों में जहाँ भी, वो
उसकी हुरमत का फतवा देते थे। इससे मालूम हुआ कि जो तीन बातें हमने पढ़ी हैं, सबसे पहले रुकिया, तो रुकिया अगर आप दम कर रहे हैं, कुरान की कोई आयत या सूरत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कोई सिखाई हुई दुआ है, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई हरज की बात नहीं है, वो जायज़ है, वो शिर्क नहीं होगा। लेकिन अगर इसके अलावा कुछ है जिसमें गैरुल्लाह से मदद मांगी गई हो, अजीब व गरीब संस्कृत में और किसी और ज़बान में पढ़ा गया हो कुछ भी मंत्र संतर, तो फिर वो शिर्क है। उसके बाद दूसरी चीज़ हमने पढ़ी थी तेवाला, कि एक मखसूस किस्म का जादू, एक मखसूस किस्म का अमल जो मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत पैदा करने के लिए होता था, वो भी शिर्क है। और तीसरी चीज़ हमने पढ़ी थी क्या, तमीमा, जो इस आखिरी में है तमीमा। तो तमीमा भी चाहे वो कुरान से आप लिख कर लाएं या कुरान के अलावा से लिख कर लाएं, सहाबा किराम क्या समझते थे उसको, हराम। सहाबा किराम क्या उसका क्या फतवा था, उसकी हुरमत का, उसके हराम होने का फतवा था। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक हमने अपना ये बाब मुकम्मल कर लिया, जिस बाब का उनवान है बाब माजा फिर रुका व तमाइन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने चाहा तो अगले हफ्ते जो अपना दर्स होने वाला है रमज़ान से पहले पहले इंशाअल्लाह, तो मैं चाहूँगा कि हम उसमें एक हल्का से रिवीजन करें, क्योंकि फिर रमज़ान में शायद दर्स हो ना हो, इसलिए मैं चाहूँगा कि अगले हफ्ते जो हमारा दर्स होगा उसमें हम जो कुछ भी हमने किताब तौहीद में अब तक पढ़ा है, जितने भी चैप्टर हमने पढ़े हैं, एक हल्का सा उसमें रिवीजन हो जाए। बहुत सी बातें हो सकता है कुछ लोग पहले ना आ सके हों, वो उनके सामने वाजे हो जाएं, या जहन से बात निकल जाती है दोबारा आ जाए, या फिर मजीद अल्लाह ताला और भी कुछ हमारे और आपके इल्म में इजाफा फरमाए। वबिल्लाहि तौफीक व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद। कोई सवाल है आप में से किसी का? ये सवाल सुना आप लोगों ने कि बाबा पीर फकीर टाइप के लोग वो कोई कुरान करीम की आयत देते हैं आपको, कि आप घर पर जाइए और ज़ाफ़रान से इसको, इस आयत को आप तश्तरी वो जो आती है ना चाय पीने वाली, उसमें उस पर आप लिखिए, या फिर हमने तो बात सुना है कि वो मटकी वटकी पर भी लिखवाते हैं, मिट्टी की मटकी आप उस पर लिखिए, कहीं होता है कि आप उसको धूनी दीजिए उसकी, कहीं होता है कि इसको ज़ाफ़रान से लिख कर पिलाइए पीतल वगैरह पर। तो ये सारी खुराफात इसी शिर्क में से हैं, ये सारी खुराफात इसी शिर्क में से हैं जिसको हमारे सलफ़ ने हराम करार दिया है। कुरान करीम पीने पिलाने के लिए है, कुरान करीम तो पढ़ने पढ़ाने समझने समझाने के लिए, उससे रोशनी नूर हिदायत हासिल करने के लिए है, उसको पीने पिलाने के लिए नहीं है। इसी तरह कुरान करीम दीवारों पर टांगने के लिए भी नहीं है। तो ये समझ लीजिए कि हम में से बहुत से लोग हैं अपने घर में आयतुल कुर्सी टांगते हैं, देखा होगा आपने आयतुल कुर्सी या आखिरी के चारों कुल, इस तरह के और भी घर के बाहर हाजा मिन फज़ल रब्बी, ये सब जो लिखवा देते हैं ना, तो ये भी जायज़ नहीं है। कुरान करीम दीवारें सजाने के लिए आया, आप कहेंगे ताजमहल पर लिखा हुआ है, ताजमहल दलील है हमारे लिए। आप कहेंगे मस्जिद नबवी मस्जिद हराम पर लिखा हुआ है, जी लिखा हुआ ज़रूर है, लेकिन क्या आपने कभी उलमा से फतवा पूछा? जी नहीं। तो कुरान करीम हमारी दीवारें सजाने के लिए नहीं उतरा, इससे आप दीवारों को ना सजाएं। दूसरी बात, ये अगर कोई ये अकीदा रखता है कि दीवार पर टांगने से जिन नहीं आते भूत नहीं आते, तो ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसी वो बात होती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते, जिन सहाबा कराम को लिखना आता था उनसे कहते लिख के दो, मैं भी टांग देता हूँ इसके उसके यहाँ ले जाकर। लेकिन ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ। ये चीज़ें कहाँ से पनपी? ये जो ताजिर होते हैं ना, ताजिर, अब उनकी तिजारत उसी पर डिपेंड है, तो तोहरे का नाम देकर वो आपके घरों में चिपका देते हैं। और इसी खुराफात की वजह से हमने तो देखा है कि बाज़ घरों में काबे का दरवाजे का वो फोटो लगता है, काबे का दरवाज़ा होता है ना, बाज़ लोग काबे का पर्दा फाड़ के लाते हैं वो टांग, क्या है ये? ये मुशरिकों की मुशाबत है कि नहीं है, काफिरों की मुशाबत है या नहीं है? तो इन सारी चीज़ों से कुरान करीम की, हमारी अहादीस की तौहीन होती है। इसलिए अगर आपके हमारे घर में इस तरह की चीज़ें हों तो हम खुद उनसे परहेज़ करें। वल्लाहु अलम। फूल, यानी डिलीवरी के टाइम पर पानी में फूल रखते हैं, मैंने आज तक नहीं सुना, तो उससे क्या फ़ायदा होता है? ये तो सरात के साथ शिर्क है। मैं नहीं जानता कि कोई डॉक्टर कहेगा भाई कि तेरी बीवी की तकलीफ है तो फूल ले जाके रख, वो फितरी तकलीफ है उसको होनी ही है, किसी को कम किसी को ज़्यादा। जी मरियम का फूल, मैंने आज तक ये फूल नहीं सुना कौन सा है, लेकिन बहरहाल वो तो शिर्क है, वो शिर्क है, उसका कोई असर नहीं होता। अल्लाह खैर करे, मालूम ही कैसी कैसी खुराफा।
ये तो एक एक बहुत बड़े आलिम की किताब है भाई, कुरानी वज़ाइफ के नाम से सुना होगा ना। ये सारी खुराफात, नहीं नाम मत लीजिए, सारी खुराफात वहीं की हैं कि नहीं है। और अल्लाह अकबर, अल्लाह का ज़रा भी डर नहीं, कहाँ यानी आप सोचो कहाँ बांधना है मालूम आपको, यानी मुझे बोलते हुए तो कैसे हम उसको जायज़ करार देंगे। बोलिए, अल्लाह माफ़ करे भाई, अल्लाह महफूज रखे। कुरान करीम की आयतें लिखे, कुरान करीम की जो आयतें हैं वो पढ़ने के लिए हैं, पढ़ाने के लिए हैं, गौर करने, समझने, इबादत तिलावत के लिए, नसीहत और इबरत के लिए हैं। कुरान करीम तावीज़ बनाकर, गंडे बनाकर, पीने खाने के लिए, लटकाने के लिए नहीं है। अल्लाह महफूज रखे, सब शिरकियात, कुफ्रियात, खुराफात हैं। अल्लाह ताला हमको और आपको हिदायत दे। अल्लाह ने चाहा तो अगले हफ्ते मुलाकात होगी। वबिल्लाहि तौफीक व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।